हेलो भक्तों, ये है भटकैया का पेड़ जो कि इसके हर जगह पे आप देख रहे हैं कांटे ही कांटे हैं, फूल हैं, इसमें फल भी लगते हैं। ये आपकी खांसी के लिए, दमा के लिए बहुत ही अचूक उपाय है इसका। और ये जो है आप भटकैया को कहीं भी ऐसे स्थान पे प्राप्त करें और इसको ले जाके इसके फूलों का और फलों का आप सेवन कर सकते हैं। आपको खांसी और दमा में भरपूर लाभ होता है। ये हर प्रकार की खांसी को हमेशा हमेशा के लिए दूर करता है। मैं इसे खा के दिखाता हूँ आपको। और ये भटकैया खाने से आपकी आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। ये इसकी खासियत है। ये पेड़ थोड़ा दुर्लभ होता है लेकिन मिल जाता है। पेड़ को उखाड़ता हूँ आपके सामने। उखाड़ने से पहले आपको बताता हूँ कि इसकी जड़ में कांटे होते हैं, तो उसके लिए इसको उखाड़ना थोड़ा नामुमकिन है। उखाड़ने में थोड़ा इसे तकलीफ होगा क्योंकि पत्ते ज़्यादा हैं। इसे किसी कुदाल वगैरह से आप ले सकते हैं, लेकिन इसके आपको इसके फूलों का और पत्तों का ही ज़्यादा उपयोग है और फल का। तो मैं ये आपको तोड़ के बता देता हूँ। इसके फूल और पत्ते ये है, ये इसे देखिए आप ध्यान से। ये है भटकैया जो कि खांसी, दमा और हर प्रकार के मतलब पित्त रोग में बहुत फ़ायदा करता है। और इसे आप पानी के साथ लें, सुबह शाम 2 टाइम लें, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, आपको लाभ हो, मैं यही चाहता हूं। जो मैं टोटके के साथ में आपको दवा के बारे में ही और जड़ी बूटी के बारे में उपचार बता रहा हूं, इसका आप 100% फ़ायदा लीजिए। और यही है भटकैया जो कि खांसी और दमा को दूर करती है। तो इसे आप ज़रूर सेवन करें।